podcast Daily Musings. This is me, your host, Mehreen Syed. And this is the third episode of Daily Musings, where we'll be talking about some new stuff and new experiences. Well, in case you are feeling that my voice is a bit different or probably sounding a bit low, this is because aap logon ne meri awaaz ki itni zyada tareef ki hai ki ab meri awaaz ko nazar lag chuki hai. Well, I'm kidding. Actually, I'm going through throat infection and I went to see a doctor who advised me that I shouldn't stress much on my vocals because agar maine aisa kiya to meri koyal jaisi awaaz jo hai wo kavya jaisi bhi ho sakti hai. Yeah, main aisa bolu ye surili awaaz aur horrible sound kar sakti hai and you have to bear me with that voice in future. Well, it's a lazy Sunday and it's raining outside. I wanted to sleep. Then I remembered ki acha ye karna hai. And it reminded me of those childhood days jahan pe hum we used to wait for the barish so eagerly ki, so that we could make an excuse ki aaj school nahi jana. Aur karna kya hai, baith ke watching cartoon with some snacks, and that used to be the perfect date with yourself. And I remember like how good those days were, jahan pe like all that meant was ki school se chutti kaise leni hai, bas iske bare mein tension hoti thi. And compared to this time, like suppose in this age where you are so much stressed about all the things ki ab aapke paas agar koi Sunday bhi hai ya koi aisa din bhi hai, chahe koi bolne wala ho ya nahi ho, but you have to get back to the things that you know that you are responsible to. And you know, कोई बोलने वाला नहीं है, but आपकी life में अब इतनी सारी चीज़ें होती हैं, इतनी सारी responsibilities है that you cannot avoid them. And you cannot wait for anyone कि वो आपको आके बोले कि आपको ये करना है. And now I feel कि बच्चों के साथ ज़्यादती नहीं करनी चाहिए. I mean, we should let them how they are. Because everyone of knows कि rest of the life, it's all about responsibilities and you can't make excuses to it. Well, this episode is not about going to be about any of my childhood stories. In fact, we are going to talk about the current situation, the pandemic thing that is going on. Don't worry, I am not going to tell you about how many cases are presently there in India or in the whole world. मैं ऐसा कुछ नहीं बोलने वाली हूँ, मैं आपको नहीं डरा रही हूँ. In fact, मुझे पता है कि पूरे news channels already वो काम कर रहे हैं कि 1 million plus cases हो गए हैं. मैं आपको कोई cases वगैरह के बारे में नहीं बता रही हूँ. In fact, मैं खुद डरी हुई हूँ कि इतने ज़्यादा cases हो गए हैं and time to time और बढ़ते जा रहे हैं. And I don't know आगे कैसा कितना बुरा हो सकता है. Because the life pre-pandemic and the life post-pandemic is totally different. मुझे लगता है ऐसा कोई भी इंसान नहीं होगा जिसकी लाइफ में प्रेजेंटली कोई चेंज नहीं आया होगा बिकॉज ऑफ द पेंडेमिक थिंग. अगर इनफैक्ट आप में से किसी को लगता है कि मेरी लाइफ में कोई चेंज नहीं आया होगा, देन आप गलत सोचते हैं. बिकॉज कुछ नहीं तो एटलीस्ट एक मास्क पहन के तो आपको बाहर जाना ही पड़ता है. और अगर नहीं गए, गवर्नमेंट हैज अश्योर्ड दिस थिंग दैट अगर आप मास्क के बिना बाहर आते हो एंड दे सी यू एंड एनी ऑफिशियल और पुलिस मैन सीज यू, तो आपके फाइन लग सकता है. ये तो एक माइनर चेंज है. मैंने क्या, हम सब लोगों ने काफ़ी चेंज जो है राइट नाउ हम एक्सपीरियंस कर रहे हैं. इनफैक्ट द पोस्ट पेंडेमिक वर्ल्ड इज़ वेरी मच डिफरेंट, वेरी वेरी मच डिफरेंट. जब मैं अभी रिसेंटली घर गई थी तो मैंने प्लेन में जो हालत देखी लोगों की, एवरीवन वाज वेयरिंग दोज मास्क, दोज शील्ड्स, ग्लव्स, एंड कुछ लोगों ने तो पूरे कपड़ों के ऊपर भी जो है पूरा एक और कवर मारा हुआ था. एंड जब ऑन बोर्ड थे सारे और जब मैं देख रही थी किसी का चेहरा भी नहीं दिख रहा था, आई वॉज थिंकिंग टू माई सेल्फ कि क्या ये ऐसा ही रहने वाला है. और इवन इफ सपोज वी विल बी गेटिंग वैक्सीन फॉर इट, बट वो डर तो अभी भी रहेगा. वो सोशल डिस्टेंसिंग वाला कॉन्सेप्ट तो फॉलो करना ही पड़ेगा बिकॉज यू नेवर नो किसको होगा और किसको नहीं होगा. और मुझे लगता है अगर ऐसा कंटिन्यू रहा तो फ्यूचर जनरेशन को मे बी ऐसा लगे कि द वे वी कवर अवर बॉडीज, हमारा जो मुंह है हमें इसको भी कवर करना पड़ता है. यू नो, जैसे एवोल्यूशन होता है एंड सम थिंग्स गेट ऑन बिकॉज नीड ऑफ द आर होता है, तो विद टाइम मे बी ऐसा जरूरत पड़े. और जब मैंने प्लेन में लोगों को देखा, मुझे ऐसा फील हो रहा था कि ऐसा लग रहा है अर्थ पे कोई ज़ॉम्बीज आउटब्रेक हुआ है एंड नाउ सब लोग डरे हुए हैं एंड सब लोग खुद को करे हुए हैं कि बस बचना है इससे. एंड इट वॉज वेरी यू नो लाइक स्केरी सीन. एंड वो कुछ भी नहीं है, मुझे लगता है इससे भी बुरे बुरे सीन होंगे. इसको भी एक माइनर चेंज मानती हूँ मैं. अगर सबसे कोई इंपॉर्टेंट चेंज मैंने देखा है, दैट इज इन द बिहेवियर ऑफ पीपल. लोगों ने इस चीज़ को ऐसा स्टिग्मा बनाया हुआ है दैट अगर किसी को है या कोई ठीक होकर भी वापस आया है या किसी पे आपको डाउट है कि इसको कोविड है, लोग उसको ऐसे फील करवाते हैं जैसे वो अनटचेबिलिटी वाला जो टाइम था बिल्कुल वैसा वाला कि यू आर नॉट अलाउड. एंड आई एम थिंकिंग कि जिसको सही में हो उसके लिए अगर वो बेचारा
ठीक भी होता है, इट्स नॉट ईजी इवन आफ्टर दैट. इनफैक्ट उसकी लाइफ आफ्टरवर्ड्स और ज्यादा डिफिकल्ट हो रही है. इनफैक्ट आई शेयर फ्यू एक्सपीरियंसेस विथ यू गाइज. मेरी फ्रेंड रिसेंटली घर गई थी एंड आफ्टर फ्यू डेज शी डेवलप्ड कफ एंड आई टोल्ड हर दैट शी शुड सी सम डॉक्टर बिकॉज सिंस ऑल द थिंग्स दैट आर गोइंग ऑन इट्स बेटर कि आप पहले ही जो है प्रिवेंशन ले लो. तो वो गई डॉक्टर को देखने एंड आफ्टर वर्ड शी टोल्ड मी दैट द एक्सपीरियंस वॉज वेरी मच हॉरिबल. शी टोल्ड मी दैट हाउ द डॉक्टर बिहेव्ड विद हर. शी सेड कि एज़ सून एज़ आई ओपन द डोर डॉक्टर ने मुझे क्या कहा, उधर ही खड़े रहो, अंदर आने की जरूरत नहीं है. डॉक्टर सेड दैट. आई मीन इट वाज लाइक, मतलब डॉक्टर्स की जॉब है ये, उनको पेशेंट्स को देखना है, दे शुड बी प्रिपेयर फॉर इट, दे नो कि किसी भी बीमारी के साथ बंदा आ सकता है. माई फ्रेंड सेड कि मैंने उसको बोला कि मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आई एम जस्ट हेयर कि रेगुलर चेकअप के लिए, इट कुड बी जस्ट नॉर्मल कफ. बट द डॉक्टर ही वाजंट रेडी टू लिसन टू हर एंड ही वाज इनफैक्ट कि यहाँ क्यों आई हो, कहीं और जाओ, हमारे पास ये नहीं, हमारे पास वो नहीं है. बट ओवरऑल क्या था, द डॉक्टर मेड हर फील लाइक शिट कि तुम वो अनटचेबल हो गई हो, वी कांट इवन अलाउ यू हेयर. एंड माई फ्रेंड शी केम बैक होम एंड शी वॉज लाइक, वॉट इफ आई एम पॉजिटिव और वॉट इफ समबडी इज पॉजिटिव. इन दैट केस दिस इज द रीजन मे बी वाई पीपल दे रन अवे फ्रॉम क्वारंटीन सेंटर्स और दे रन अवे और दे हाइड बिकॉज जब उनको पता चलता है कि ये टेस्ट पॉजिटिव किए हैं. बिकॉज ऐसा बिहेव करते हैं लोग कि दे मेक यू फील कि इस बीमारी से बेहतर तो मौत है. अगर आपको पता चलता है किसी को है ये कोविड है, तो ये बोलना तो बहुत दूर की बात है कि आप उसके सामने बैठोगे. जो लोग बात करते हैं उसके बारे में, उससे ही बंदे का मन करेगा मरने का. आई एम नॉट somebody who is saying कि अगर किसी को कोविड है तो आपको जाके गले लगाना चाहिए. आई एम नॉट saying दैट. बट एटलीस्ट इफ यू नो somebody हैज टेस्टेड नेगेटिव और इफ यू नो कि किसी को था और अब उसको नेगेटिव टेस्ट हुआ है, देन वाई दिस स्टिग्मा कि यार उसको कोविड था, ये था, वो था. जब मैं अभी रिसेंटली घर गई, जब नानी की डेथ हुई थी, तो उस टाइम पे जब मैं घर गई उसके एक दो दिन बाद मेरी फ्रेंड का कॉल आया. शी टोल्ड मी दैट द लैंड लेडी टोल्ड अस टू इवैक्यूएट एज सून एज पॉसिबल बिकॉज शी थिंक्स कि मे बी आई विल कम बैक विद कोविड एंड मैं शायद चेकअप नहीं करवाऊंगी. एंड शी सेड कि विदाउट मैंने वो वन मंथ का नोटिस, शी मेड अस इवैक्यूएट दैट प्लेस विद इन अ वीक. एंड रीजन क्या था, बिकॉज शी थॉट कि मैं शायद कोविड पॉजिटिव हो सकती हूँ. मतलब उनको उनकी वो इंसानियत भी मर गई और उनका वो लॉजिक भी मर गया कि इवन एडमिनिस्ट्रेशन वॉन्ट अलाउ मी टू गो फ्रॉम एन एयरपोर्ट इफ़ आई टेस्टेड पॉजिटिव, या मुझे एयरपोर्ट से आने के लिए मुझे ऑलरेडी एक टेस्ट लाना पड़ेगा. इनफैक्ट मैं एक ही हफ्ते में मैंने दो टेस्ट करवाए, एक मैंने घर पे करवाया एंड दूसरा मैंने एयरपोर्ट पे आके करवाया. और उसके बाद भी मतलब उस लैंड लेडी ने शी डिन एग्री, शी सेड नो कि आप लोगों को इवैक्यूएट करना है. इवन दो आई वॉज थिंकिंग कि मतलब एक लीगल केस लग सकता है उस पर, जो भी अभी चल रहा है, जो भी ऐसे लोग बिहेव कर रहे हैं, ये टोटली गलत है, ये इंसानियत के नाते गलत है, ये लॉ के हिसाब से गलत है. बट देन आई थॉट कि ओके लेट इट बी, अब नहीं समझाना ऐसे लोगों को, ज़रूरत नहीं है समझाने की, ऐसे लोगों को इंपॉर्टेंस देने की ज़रूरत नहीं है. मैंने खुद दो टेस्ट करवाए, एक ही वीक में मैंने दो टेस्ट करवाए. एंड आई रिमेंबर जब मैंने एयरपोर्ट पर टेस्ट करवाया, आई शोड देम माई प्रीवियस टेस्ट एंड आई टोल्ड देम कि ये मेरा पहला टेस्ट है, तो और अभी ये 48 आवर्स अभी हुए नहीं है, ये वैलिड है. टू विच दे रिप्लाइड, नहीं कि हमारी कुछ गाइडलाइंस चेंज हुई हैं, यू हैव टू गेट टेस्टेड अगेन. तो आई सेड ओके फाइन, आप ले लो टेस्ट, मेरा सैंपल ले लो. तो उनने सैंपल लिया एंड आफ्टर दैट मैंने काउंटर पे जाके बोला कि मुझे ये टेस्ट कहाँ से कलेक्ट करना होगा या रिजल्ट्स कहाँ से कलेक्ट करने होंगे, वुड आई गेट अ मैसेज और समथिंग लाइक दैट, एंड हाउ लॉन्ग वुड इट टेक. तो टू विच अ गाय रिप्लाइड कि इनकेस यू वुड बी नेगेटिव और हम आपको मैसेज आ जाएगा कि आप नेगेटिव हो, एंड इनकेस यू आर पॉजिटिव आपके लिए एम्बुलेंस आएगी, आपको मैसेज नहीं आएगा. मैंने कहा एम्बुलेंस क्यों आएगी, इन केस आई वुड बी पॉजिटिव यू कैन जस्ट कॉल मी, यू कैन जस्ट लीव अ टेक्स्ट, आई विल कम बाय माय ओन, यू डोंट नीड टू बी देयर विद एन एम्बुलेंस एंड ऑल. और वैसे भी आप मुझे ऑलरेडी होम क्वारंटीन के लिए बोल रहे हो, तो इन दैट केस अगर आपको करना ही है क्वारंटीन से मुझे कहीं अलग करो, नहीं तो अगर आप मुझे ऑलरेडी घर पे छोड़ रहे हो तो फिर मुझे इतनी फ्रीडम मिलनी चाहिए कि अगर मैं पॉजिटिव टेस्ट करती हूँ मैं खुद आऊँ. टू विच ही रिप्लाइड कि मैम हमने काफ़ी लोगों को मैसेज किया बट लोग छुप जाते हैं. और मुझे अब समझ आ गया कि लोग क्यों छुपते हैं, इट्स बिकॉज द वे पीपल बिहेव विद देम. एंड अभी इस टाइम के ड्यूरिंग एवरी वन वॉज सेइंग कि डॉक्टर्स आर लाइक गॉड्स टू अस एंड ऑल, बट स्टिल उनमें भी कुछ लोग ऐसे हैं हु मेड पीपल डाई. आई हैव हर्ड सम ऑफ द केसेस वेरी रिसेंटली जहाँ पे कितनी प्रेग्नेंट लेडीज की डेथ हुई है, एंड वट वॉज द रीजन, नो डॉक्टर अटेंडेंट देम थिंकिंग दैट दे कुड बी पॉजिटिव विदाउट एनी काइंड ऑफ टेस्ट, विदाउट लाइक फॉरगेटिंग ह्यूमैनिटी, फॉरगेटिंग एवरीथिंग ऑन अर्थ, डॉक्टर्स ने उनको हाथ तक नहीं लगाया. ऐसे करके
I don't know the exact count, but काफ़ी लेडीज़ की डेथ हुई है बिकॉज नो बडी अटेंडेंट दैम थिंकिंग दैट कि इनको कोविड होगा. और देन वी कॉल दोज डॉक्टर्स के ओके दीज आर लाइक गॉड्स, ये हमें सेव करते हैं. एंड डज गॉड बिहेव लाइक दैट कि आप मुसीबत में और गॉड बोलता है कि मुझे भी कोरोना लग जाएगा? माइट भी कुछ अच्छे डॉक्टर्स भी होंगे, आई होप हो, इनफैक्ट होंगे ऑब्वियसली, तभी दुनिया चल रही है. अगर दुनिया में इतनी नेगेटिविटी है तो पॉजिटिविटी भी कहीं ना कहीं से होगी, तभी बैलेंस हो रहा है, अदरवाइज एग्जिस्ट नहीं करता. ये तो इनफैक्ट बहुत छोटी चीज़ें हैं जो मैंने फेस की है, और मैंने इसके आगे पीछे भी कितना भी देखा है कि कहीं पर किसी फैमिली का पता चला कि इनके फैमिली में किसी को कोविड पॉजिटिव था, तो लोग क्या कर रहे हैं, वो बंदा बेचारा ठीक होके आ रहा है, उसके बाद लोग उनको बाइकॉट कर रहे हैं थिंकिंग दैट कि इनके घर में अब कोविड ही होगा, सबको कोविड हो जाएगा. मतलब लोग बीमारी से नहीं, वो मुझे लग रहा है वो जियो पे जो क्वालिटी ट्यून लगा है ना, बीमारी से नफरत करो बीमार से नहीं, वो इसीलिए आया है और उसकी बहुत ज़रूरत है. मुझे नहीं लगता गवर्नमेंट को वो जो हेलो ट्यून है वो हटाना चाहिए कि बीमारी से नफरत करो और बीमार से नहीं, बिकॉज दैट्स व्हाट आई सी राइट नाउ. एंड अगर गवर्नमेंट को किसी को समझाने की ज़रूरत है, सबसे पहले मुझे लगता है खुद गवर्नमेंट को खुद ही समझने की ज़रूरत है, एडमिनिस्ट्रेशन डॉक्टर्स इनको खुद समझने की ज़रूरत है. मैंने जिस लैंडलेडी की मैं बात करी थी वो खुद मेडिकल में है और उन्होंने हमारे साथ ऐसा किया या डॉक्टर ने ऐसा किया, मैंने और भी काफ़ी जगह देखी. एज आई जस्ट सेड कि मैं अभी रिसेंटली आई गॉट चेक्ड फॉर माई थ्रोट, मुझे वहाँ पर भी टेस्ट दिखाना पड़ा दैट आई हैव गॉट रिसेंटली टेस्टेड नॉट जस्ट वंस बट ट्वाइस. उसके बाद भी दैट डॉक्टर ही कैप्ट नॉट जस्ट सोशल डिस्टेंसिंग, उन्होंने बहुत ज़्यादा सोशल डिस्टेंसिंग की, वेयर आई वॉज लाइक देर वॉज नॉट इवन अ फन ऑफ गेटिंग चेक ड्यूरिंग दिस टाइम, क्योंकि थ्रोट चेक करना था तो डॉक्टर को ऑब्वियसली मेरा गला चेक करना था, सामने आके चेक करना था, बट वो तो सोशल डिस्टेंसिंग में थे. मेरा टेस्ट देखने के बाद भी उन्होंने मेरा गला चेक नहीं किया, एंड आई एम लाइक व्हाई आर यू गाइज ऑन द जॉब देन इफ यू आर सो मच केयर फॉर योर लाइफ, पेशेंट इज गेटिंग यूर नेगेटिव टेस्ट बट स्टिल यू आर नॉट इवन टचिंग दैट पेशेंट, बट स्टिल आप अपना प्रोफेशन कंटिन्यू कर रहे हो, व्हाट्स द नीड, व्हाट्स द फन, देयर इज नो नीड ऑफ इट. और अगर आप इतना डरे हुए हो अपनी लाइफ को लेके दैट आप गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग चल रहे हो, यू वांट योर पेशेंट टू गेट अ नेगेटिव टेस्ट, फाइन दैट्स एक्सेप्टेड, लाना चाहिए, देन यू वांट सम सोशल डिस्टेंस, दैट इज एक्सेप्टेड एज वेल, बट आफ्टरवर्ड्स जब उस पेशेंट को आप सर्जरी के आप 1 किलोमीटर दूर से करोगे, आपको तो उसके पास जाना ही पड़ेगा. बट डॉक्टर्स का हाइप तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो इनकी हरकतें हैं कुछ डॉक्टर्स की बहुत ज़्यादा बुरी है, इनफैक्ट लो और उसके आगे तो उससे भी ज़्यादा बुरे हैं जो मैंने हालत देखी हुई है लोगों की. अब तो आप पब्लिकली कहीं पर खांस भी नहीं सकते हो, इवन इफ इट्स लाइक अ नॉर्मल कफ, अगर आपको स्नीज करना है तो आपको छुप के कहीं पर स्नीज करना है. अगर किसी ने आपको स्नीज करते हुए सुना, आपको वो सामने जो है पहली बार बैठने नहीं देंगे और उसके बाद कोई पता नहीं कि आपको पुलिस के हवाले ना कर दे. इसके बगैर जो पीछे हुआ जब वो स्ट्रिक्ट लॉकडाउन था, वो स्ट्रिक्ट लॉकडाउन आई मीन पूरी वर्ल्ड ने फेस किया वो, और पहली बार ऐसा हुआ होगा कि पूरी दुनिया में सबको वन टाइम पे अंदर रहना पड़ा, और जो शायद किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि कोई वक्त ऐसा आएगा कि बाहर निकलना अलाउड नहीं होगा, इट विल बी एन एमरजेंसी, कि आप चाहकर भी बाहर नहीं निकल सकते हो, आप चाहकर भी कहीं ट्रैवल नहीं कर सकते हो, आप कुछ नहीं कर सकते हो. ट्रैवल तो इनफैक्ट अभी भी डिफिकल्ट है, अभी भी बहुत ज्यादा मुश्किल है. मुझे लगता है राइट नाउ इंसान जो है वो गंदा मर जाएगा, मतलब कोई अटेंड करने को नहीं होगा. वजह क्या है? बिकॉज हम जितना ये पेंडेमिक कर रहे हैं, पेंडेमिक के चक्कर में उतने मरेंगे ही नहीं जितने अब इस वजह से मर रहे हैं, बिकॉज पीपल आर स्केयर्ड कि पेंडेमिक है. और जो ये क्वारंटीन हुआ पीछे 2-2.5 महीने का, वो स्ट्रिक्ट लॉकडाउन हुआ जहां पर कोई शॉप खुली नहीं थी, किसी से आप मिल नहीं सकते थे, उस लॉकडाउन ने जो है काफी लोगों को काफी चीजें रियलाइज करवाई है. मैंने हर जगह पोस्ट देख रही थी जहां पे हर कोई यही कह रहा था कि दिस लॉकडाउन हैज मेड लॉट्स ऑफ पीपल रियलाइज द इंपॉर्टेंस ऑफ हेल्थ, द इंपॉर्टेंस ऑफ सेविंग्स, द इंपॉर्टेंस ऑफ फैमिली एंड द इंपॉर्टेंस ऑफ अ हाउस और अ होम. और इस लॉकडाउन ने अपनी जगह सबको कुछ ना कुछ सिखाया होगा. अगर आपको लगता भी होगा कि आपने नहीं सीखा होगा, देन इट्स टोटली रॉन्ग. ट्रस्ट मी, आपको पता नहीं होगा बट सीखा सबने. घर पे 3-4 महीना बैठ के बंदा कुछ ना कुछ सीख ही रहा था इस 3 महीनों में. अगर मैं अपनी बात करूं तो आई वॉज समबडी हुज ऑलवेज केयर टू स्टे अलोन, क्योंकि मुझे लगता था मैं नहीं रह पाऊंगी अकेले. एंड एज आई हैव टोल्ड इन लास्ट एपिसोड दैट आई स्टेड विद माई फ्रेंड्स, एंड लॉकडाउन से 2 या 3 दिन पहले माई फ्रेंड शी हैपन टू गो टू हर प्लेस बिकॉज ऑफ सम एमरजेंसी. उसके बाद मैं और दूसरी फ्रेंड रह रहे थे और अगेन उसको भी किसी चीज की वजह से उसको भी जाना पड़ा, एंड शी सेड शी विल बी कमिंग जस्ट आफ्टर फ्यू डेज, बट नोबडी न्यू कि इतना लॉकडाउन स्ट्रिक्ट हो जाएगा दैट नो वन विल बी अलाउड टू मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. एंड अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली आई हैपन टू बी अलोन इन दैट अपार्टमेंट. पहले मुझे लगा कि इट वॉन्ट बी दैट डिफिकल्ट. मेरे फ्रेंड्स को क्या लगा कि मैंने सबको जब सारे पूछ रहे थे कि किसके कहाँ हो कहाँ हो, माई पेरेंट्स न्यू दैट आई एम स्टेइंग विद माई फ्रेंड्स, एंड टू माई फ्रेंड्स आई टोल्ड देम कि मैं अपने पेरेंट्स के साथ हूँ. सो नोबडी न्यू कि अब मैं अकेले हूँ. वो मैंने इसलिए किया बिकॉज आई न्यू इट राइट नाउ मेरी कोई हेल्प नहीं कर सकता, मेरे घर वाले यहाँ नहीं आ सकते, मेरे फ्रेंड्स नहीं आ सकते, अब जो है वो अकेले. स्टार्टिंग के
कुछ डेज तक आई वॉज सो एक्साइटेड कि ओके आई एम लिविंग अलोन, इवन दो आई वॉज ऑलवेज लाइक स्केयर्ड ऑफ बींग अलोन बिकॉज ऑफ लाइक दिस फेयर. टाइम टू टाइम मैंने कुछ ऐसे डिसीजंस भी लिए होंगे लाइफ में, जस्ट एक्सेप्टिंग सम ऑफ द थिंग्स दैट आई वॉजंट सपोज टू, बट किस चीज के लिए मैंने किया सो दैट आई डोंट हैव टू स्टे अलोन. और इस लॉकडाउन के ड्यूरिंग मुझे अकेले रहना पड़ा. स्टार्टिंग के डेज मुझे लग रहा था कि ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बट आफ्टर फ्यू डेज ऐसा हुआ कि मेरा कोई रूटीन नहीं रहा, कोई खाने का टाइम नहीं, कोई उठने का टाइम नहीं, कोई सोने का टाइम नहीं, ना सुबह पता चलती थी कब होती है ना रात पता चलती थी, दिन और रात में कोई डिफरेंस ही नहीं था. और सडनली मुझे लग रहा था कि कुछ और दिन बढ़े तो मैं पागल हो जाऊंगी, मुझे शायद यहां से निकलने के बाद मुझे किसी पागलखाने में भेजना पड़ेगा. एंड ये मैं अपनी स्टोरी सुना रही हूँ, मुझे नहीं पता और कितने लोगों के साथ ऐसा हुआ होगा, बट आई बिलीव कि हुआ तो होगा, कितने लोगों को वन और अदर रीजन की वजह से अकेले रहना पड़ा होगा. बट मुझ जैसे लोग जो प्रिपेयर नहीं थे इस चीज के लिए, उनके लिए ये काफी डिफिकल्ट था. महीना डेढ़ महीने तक मुझे कुछ नहीं पता था क्या हो रहा है, कोई उस टाइम पे रूटीन नहीं था, कोई खाने का स्केड्यूल नहीं, कुछ नहीं, क्या करना, सुबह रात को सोना और अगले दिन कब नींद खुले, जब मर्जी खुले तब उठ जाना. एंड कुछ डेज ऐसे भी थे जहाँ पे मैं उठ के बाहर निकली बिकॉज आई वॉज सो फेड अप ऑफ स्टेइंग इनसाइड. मैं उठी बाहर निकली एंड आई जस्ट स्टार्टेड वॉकिंग फॉर नेक्स्ट हाफ आवर कॉन्टिन्यूसली, जो भी रोड दिख रहा है आगे मैं चलती गई और मैं वापस आई. और रोड साइड से जो भी जा रहा था और जो मुझे देख रहा था, प्रोबेबली वो यही सोच रहे होंगे कि बंदी पागल है, कि पूरी दुनिया घर पे बैठी हुई है और एक इसको घूमने की चढ़ी हुई है राइट नाउ घूम रही है. पर मुझे खुद भी नहीं पता था मैं क्या कर रही हूँ. और मैंने ये किया होगा 5-6 बार उस टाइम के ड्यूरिंग, किसी को देखा नहीं है दूर दूर तक. ऑल आई हैव डन वाज आई वाज ऑन कॉल्स, लाइक कोई फ्रेंड का कॉल आता था या कोई फैमिली का कॉल आता था. एक टाइम के बाद तो मैं वो भी नहीं अटेंड करना चाहती थी. आई डिडंट नो कि मतलब मैं सडनली इतना ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो गई थी, मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि मुझे चाहिए क्या, व्हाई एम आई गेटिंग फ्रस्ट्रेटेड, इज इट ऑल बिकॉज आई वांट टू गो आउट, इज इट ऑल बिकॉज आई हैव नेवर थॉट कि मैं कभी अकेले रह सकती हूँ, और अकेले रहना मतलब टोटली अकेले रहना. इट वॉज गेटिंग वेरी डिफिकल्ट. बट आफ्टर लाइक 1.5 मंथ आई हैड टू डिसाइड कि आइदर जब तक ये चलेगा मुझे ऐसे ही करना पड़ेगा, और आई हैव टू डू समथिंग अबाउट माय कंडीशन प्रेजेंटली बिफोर इट गेट्स वर्स. सो आई रिमेंबर मैंने कुछ छोटे छोटे स्टेप्स लेके, लाइक आई स्टार्टेड मेडिटेशन, आई स्टार्टेड योगा, आई स्टार्टेड रीडिंग बुक्स, एंड मैंने कुछ गूगल सर्च भी मारे कि क्या करूँ इस क्वारंटीन के ड्यूरिंग. तो एक यहीं पे ही लिखा था कि गेट अ प्लांट और स्पेंड योर टाइम विद अ पेट एंड ऑल. तो मैंने एक प्लांट लिया जिसको मैं काफी टाइम तक रख नहीं पाई. आई फील सो बैड अबाउट दैट कि मुझे भूल जाता था कि ओके मेरे पास एक प्लांट भी है, उसको पानी देना है. कभी कभी 2 दिन बाद याद आता था तो दे देती थी, कभी कभी ऐसा हुआ कि मुझे याद ही नहीं था और वो प्लांट दैट डाइड. आफ्टर दैट जो मेरा स्केड्यूल चल रहा था, मेडिटेशन, योगा, खाना बनाना, दो इट वॉज नॉट दैट गुड. आई एक्चुअली बहुत प्रॉब्लम्स हुई ड्यूरिंग दैट टाइम. आई फील सो लेजी अबाउट दिस थिंग, मुझसे नहीं हो पाता. इट्स नॉट दैट आई कांट, आई डू, बट आई फील वेरी लेजी. तो मेरा खाने का तो प्रॉब्लम चल रहा था, साथ में बुक्स पढ़ना एंड ऑल वो सब कंटिन्यू रखा मैंने. अलॉन्ग विद दैट आई थॉट ऑफ गेटिंग अ पेट, जो कि मैं बहुत पहले से सोच रही थी. बट उस टाइम के ड्यूरिंग मुझे लगा कि ले लेती हूँ, राइट नाउ मैं आई एम अलोन. एंड पहले मैं क्यों नहीं लेती थी बिकॉज मुझे लगता था मैं उसको अटेंड नहीं कर पाऊंगी. और इस टाइम पे मुझे लगा कि बेस्ट टाइम है कि मैं ले सकती हूँ. और मैंने कहीं कभी पढ़ा भी लाइक हैविंग अ पेट इज़ वेरी गुड फॉर योर मेंटल हेल्थ और फॉर अदर थिंग्स एज वेल. सो आई गॉट अ डॉग एंड जिसका नाम मैक्स है. मे बी मैंने एक और एपिसोड में शायद बोला भी था. तो वो तब कोई 28 या 29 डेज का था. एंड आई यूज टू स्पेंड माई होल डे विद हिम. मैं उसको अटेंड करने में इतना ज़्यादा बिजी हो गई कि मुझे कुछ पता नहीं चला कि वो 3 महीने कहाँ से गए. बट द मेन थिंग ड्यूरिंग दोज 3 मंथ्स विच आई फेल्ट वॉज कि जो मुझे स्टार्टिंग में डर लग रहा था कि मैं नहीं कर पाऊंगी, एक टाइम पे मुझे वो ब्लेसिंग लगा. क्यों ब्लेसिंग लगा? बिकॉज पहली बात, मैंने कभी सोचा नहीं था मुझे अकेला रहना पड़ेगा. और दूसरी चीज, अकेले रहने के बाद मुझे लगा काफी चीजें थी मेरे अंदर जिनको ये टाइम चाहिए था. थ्रू आउट द लाइफ मैंने क्या किया, खुद को बिजी रखा. या आप में भी, हर कोई यही करता है. अगर हमारे लाइफ में कोई प्रॉब्लम्स भी चल रही होती है, हमें सोल्यूशन क्या लगता है, हमें लगता है हमें खुद को डाइवर्ट करना चाहिए, हमें खुद को बिजी करना चाहिए, ये सोल्यूशन है. बट नोबडी सीज दिस एज अ सोल्यूशन दैट ऑल द कॉन्फ्लिक्ट्स और ऑल द इश्यूज दैट आर गोइंग इनसाइड ऑफ अस, वी शुड रिजॉल्व देम, वी शुड सेटल देम, सो एंड आफ्टर दैट वी शुड मूव ऑन. बट हम क्या करते हैं, वी कीप देम देयर इनसाइड एंड हम खुद को डाइवर्ट करते हैं, हम उनको बिजी करते हैं. फिर एक टाइम ऐसा आता है जब आप खुद को बिजी नहीं कर पाते हो, वो सारे कॉन्फ्लिक्ट्स, वो सारे इश्यूज, वो सारे अनरिजॉल्व्ड थॉट्स एकदम से बाहर आते हैं एंड एक बर्स्ट आउट हो जाता है. एंड आइदर इट्स लाइक ब्रेकडाउन होता है और इफ यू समबडी स्ट्रांग यू कैन मेक इट आउट. और मेरे साथ भी कुछ वैसा हुआ. तब तक ऐसे इतने सारे थॉट्स, इतनी सारी चीजें माइंड में चल रही होती थी, बट मैं कभी खुद को
उन चीज़ों को कभी एड्रेस नहीं करने देती थी. आई नेवर यूज टू एक्नॉलेज दीज थिंग्स. बट उस टाइम के ड्यूरिंग जहाँ पे आई वॉज टोटली अलोन, आई हैड टू डू इट. आई हैड टू एक्नॉलेज दोज थॉट्स. आई हैड टू एड्रेस दोज थिंग्स दैट वर इन साइड ऑफ मी. आई हैड टू रिजॉल्व ऑल दोज कॉन्फ्लिक्ट्स एंड दोज इशूज जो मैं काफ़ी वक्त से नहीं कर रही थी. एंड उस टाइम के ड्यूरिंग मुझे ये रियलाइज हुआ कि काश ये चीज़ मैंने पहले से करना शुरू किया होता. काश मैं हमेशा अपने साथ हाफ आवर एक घंटा दिन में निकालती और पूरे दिन में मेरे साथ क्या हुआ मैं खुद से सोचती, या पूरे दिन में मैं किस चीज़ को अवॉइड करने की कोशिश कर रही हूँ और क्यों कर रही हूँ और कब तक कर रही हूँ और कब मुझे इसका आंसर मिलेगा. ये डाइवर्ट करके और टाल के कभी भी किसी चीज़ का आंसर नहीं मिलता है. किसी भी चीज़ का आंसर अगर आपको लेना है तो आपको उसे फेस करना है, आपको उसे बैठ के सॉल्व करना है, आपको उसके आंसर्स ढूंढने हैं. अगर हमें लगता है ना कि किसी चीज़ से डाइवर्ट करना खुद को यही उसका सॉल्यूशन है, इट इज़ नेवर अ सॉल्यूशन एक्चुअली. बिकॉज फॉर पर्टिकुलर मोमेंट आप जो है खुद को डाइवर्ट कर सकते हो, बट देयर कुड बी टाइम जहां पे आप खुद को फिर डाइवर्ट नहीं कर पाओगे और वही अनरिजॉल्व थॉट्स, वही अनरिजॉल्व कॉन्फ्लिक्ट जो है वो आपके लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम बन जाएगी. और वही चीज़ मेरे साथ भी हुई. तब तक मुझे कभी नहीं लगा कि मेरे अंदर इतनी सारी चीज़ें चल रही हैं कि मैं लाइफ को नहीं बल्कि लाइफ मुझे चला रही है. जो चल रहा है मैं भी उसके साथ बहती जा रही हूँ. मैंने अपने लिए कोई प्लान्स नहीं किए कि मुझे ऐसा करना है या मुझे वैसा करना है. इट्स जस्ट हाउ इट इज़ गोइंग ऑन, आई एम गोइंग ऑन एज वेल. बट ड्यूरिंग दैट टाइम आई फेल्ट दिस वॉज रियली अ ब्लेसिंग दैट आई शुड हैव स्पेंड टाइम विद माई सेल्फ ऑन अ डेली बेसिस. दो आज तक नहीं किया, बट उस क्वारंटीन के ड्यूरिंग मुझे लगा कि आज से मैं अपने लिए हाफ आवर एक घंटा ज़रूर निकालूंगी जहाँ पे मैं अपने डेली बेसिस के मुझसे कोई थॉट्स या कोई अनरिजॉल्व इश्यूज जो होंगे मैं उनको रिजॉल्व करूँ और तभी आगे बढ़ूँ लाइफ में. और कोई ऐसी चीज़ें लाइफ में रखूँ जिन पे मेरा डेली बेसिस पे जो है कोई मेरा टाइम हो, जैसे मेरा पेट या ये जो पॉडकास्ट है. ये भी मैंने क्वारंटीन के ड्यूरिंग सोचा कि मुझे ये पॉडकास्ट करना है. इट वॉज नॉट एक्चुअली कि मुझे पॉडकास्ट मतलब पहले कभी आया नहीं माइंड में, कोई सुने या नहीं सुने दैट्स अप टू देम, बट इट्स लाइक इट मेक इट मेक्स यू फील गुड देन डू इट. सो इट्स लाइक आई थॉट कि मुझे आई शुडन जस्ट मेक माई लाइफ की चल रही है तो चल रही है. आई शुड मेक इट वेरी वेरी ऑर्गेनाइज्ड. मेरी लाइफ में कुछ चीज़ें होनी चाहिए जहाँ पे मुझे हमेशा पता होना चाहिए कि नो मैटर हाउ द वीक गोज आई हैव टू स्पेंड माई टाइम हेयर एंड देयर. एंड आई डिड इट एंड आई होप कि मैं आगे भी इससे बेटर कर पाऊँ. एंड बिफोर यू नो आई कंक्लूड दिस एपिसोड आई वुड लाइक टू टेल यू गाइज कि बिकॉज ऑफ दिस फेयर ऑफ स्टेइंग अलोन, चाहे अलोन का मतलब कहीं पर अकेले रहना या स्टेइंग अलोन इन योर लाइफ, बिकॉज ऑफ दिस थिंग और बिकॉज ऑफ दिस फेयर आई हैव सीन मैनी पीपल दे चूज टॉक्सिक शिट कि इस डर से कि कहीं अकेले ना रहना पड़े. एंड इनफैक्ट मैं अपनी भी बात करूँगी, आई हैव मेड लॉट्स ऑफ डिसीजन फ्रॉम टाइम टू टाइम जस्ट बिकॉज आई वॉज केयर ऑफ बींग अलोन ऑन माई ओन. एंड आई होप कि मैं आगे ऐसा नहीं करूँ बिकॉज आई नाउ आई एम कम्प्लीटली ओके दैट इफ सम डे मुझे अकेले रहना पड़े तो मुझ में इतनी कैपेसिटी हो कि मैं रह सकूँ. इनफैक्ट आई वुड सजेस्ट ऑल ऑफ यू कि हमें अपने आप को ना हर एक्सट्रीम सिचुएशन के लिए प्रिपेयर करना चाहिए बिकॉज यू नेवर नो योर पार्टनर, योर फ्रेंड्स और योर सिबलिंग्स, एनी वन, कोई भी आपके साथ कब तक रहे इसकी कोई गारंटी नहीं है. और उनकी गलती भी नहीं है, हम किसी को ब्लेम नहीं कर सकते फॉर दिस कांट बी द ओनली रीजन कि वो अपनी मर्जी से उठकर जा रहे हैं. कभी नेचुरल रीजंस भी हो सकते हैं कि वो हमारे साथ नहीं रह पाए. और हम इंसान अगर ऐसे हैं कि हमें पता ही नहीं है कि खुद के साथ कैसे रहना है और हम अपने आप को ही नहीं जानते हैं, तो उस टाइम पे बहुत मुश्किल होगा. और जितना भी हमारा लाइफ स्पैन होगा, किसी भी इंसान का कितना भी लाइफ स्पैन होगा, आई डोंट बिलीव दिस थिंग कि उस पूरे लाइफ स्पैन के ड्यूरिंग उसको कभी अकेले ना रहना पड़े, उसको कभी खुद के साथ ना रहना पड़े. और अगर ये बात अश्योर्ड है कि इतने लंबे लाइफ स्पैन में हमेशा पॉसिबल नहीं है कि आपके साथ हर कोई रहे, देन यू शुड ऑलरेडी बी प्रिपेयर फॉर दिस थिंग कि अगर ऐसा टाइम आता भी है आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, चाहे ये जब मर्जी हो. सो दैट वाज ऑल अबाउट टुडेज एपिसोड. आई होप आप लोगों ने भी जो है क्वारंटीन के ड्यूरिंग कुछ ना कुछ तो सीखा होगा. एंड अगर आपके पास कोई सजेशंस है हमारे इस पॉडकास्ट को लेके कि कोई चीज़ ऐसी हो जो आप चाहते हो मैं शेयर करूं, आप उसे फील फ्री टू शेयर इट विथ मी. प्लस यू कैन ऑल्सो टेल मी अबाउट योर क्वारंटीन एक्सपीरियंस जैसा आपका रहा, आप चाहे तो मुझसे शेयर कर सकते हैं. यू कैन लीव योर मैसेज ऑन आर इंस्टाग्राम पेज दैट इज muse.daily muse.daily. प्लस आर पॉडकास्ट इज अवेलेबल ऑन Spotify, YouTube, गूगल म्यूजिक, एप्पल म्यूजिक, पॉकेट कास्ट एंड एंकर. एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब एंड शेयर. थैंक यू सो मच गाइस.